तो काफी लंबे समय से खांसी की शिकायत रहती है, जिसकी वजह से उनके सांस फूलने लगता है, गले से साय साय की आवाज आने लगती है और बहुत ज्यादा फेफड़ों में सूजन हो जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है और फेफड़ों में कफ जमा रहता है। तो उनके लिए एक आयुर्वेदिक नुस्खा बता रहा हूं। ये है बैद्यनाथ कंपनी की महामृगंक टैबलेट। इसका इस्तेमाल सुबह नाश्ते के 1 घंटा बाद और शाम को खाना खाने के 1 घंटा बाद दूध के साथ भी कर सकते हैं, गुनगुने पानी के साथ भी कर सकते हैं और शहद के साथ भी कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल प्रेग्नेंट लेडीज को नहीं करना है और बच्चों को भी नहीं करना है। बाकी 15 साल से ज्यादा की एज वाले इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन लोगों को खांसी की शिकायत रहती है काफी लंबे समय से या फेफड़ों से संबंधित कोई भी समस्या है, तो उनके लिए बेहतरीन कारगर नुस्खा है, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।